तो हीटिंग की वजह से वो घिसने लगता है और इससे साउंड आने लगता है। तो बेहतर होगा कि आप मैकेनिक को दिखाएं। ऑयल फ़िल्टर, केम शाफ्ट, टाइमिंग चेन, टेशनर, ये सब चेक। हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप देख रहे हो हमारे पास बजाज NS 200 आई हुई है। इसमें एक प्रॉब्लम है, इंजन से एक नॉकिंग साउंड आता है और ये साउंड ऑलमोस्ट 2 दिनों से बढ़ता ही जा रहा है। तुम लोग जानेंगे कि इसमें फ़ॉल्ट क्या है। तो मुझे जो फ़ॉल्ट मिला है इस इंजन में, इसका जो केम शाफ्ट का जो गियर होता है छोटा सा, उस पर साउंड आ रहा है, क्रिएट हो रहा है, ऐसा छन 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 साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है और ये साउंड लगातार बढ़ रहा है। तो इसका प्रॉब्लम ये हो सकता है कि इंजन में ऑयल जो है वो प्रॉपर हेड तक पहुंच नहीं रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल जो इसका जो ऑयल पंप होता है वो पंप क्या बराबर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये सब हम देखेंगे। उसके बाद अगर पंप ख़राब है तो हम उसको चेंज करेंगे। अगर ऐसा नहीं है तो हो सकता है जो ऑयल का फ़्लो है, जो ऊपर तक ऑयल पहुंचाता है, वो जो होल है वो हो सकता है जाम हो। तो उसको हम पूरा क्लियर करेंगे और प्लस में इसका जो केम शाफ्ट का बेरिंग है वो बेरिंग भी हम देखेंगे। अगर आपकी गाड़ी में ऐसा प्रॉब्लम देखने मिलता है तो प्लीज़ मैकेनिक से कंसल्ट करें और ये साउंड बहुत जल्द क्लियर करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर आपने क्लियर नहीं करवाया तो इंजन सीज होने का चांसेस बढ़ते हैं, क्योंकि ऑयल बराबर हेड तक पहुंचता नहीं है। इसकी वजह से केम नॉकिंग करने लगता है, रॉकर साउंड करने लगता है और वो घिस जाता है, क्योंकि लोखंड होता है, उसको ऑयल नहीं मिलेगा तो हीटिंग की वजह से वो घिसने लगता है और इससे साउंड आने लगता है। तो बेहतर होगा कि आप मैकेनिक को दिखाएं। ऑयल फ़िल्टर, केम शाफ्ट, टाइमिंग चेन, टेशनर, ये सब चेक करवाएं। इससे आपकी गाड़ी सही रहेगी और अच्छी रहेगी। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी कोई भी राइड पे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।